हेलो दोस्तों, मैं आरोही और आज मैं और मेरा बेस्ट फ्रेंड जा रहे हैं जंगल की सैर पर क्योंकि सुना है वहाँ एक सीक्रेट वाटरफॉल है। आरोही, जंगल में शेर हुआ तो? श्योर? मैं सेल्फी ले लूंगी उसके साथ। हाँ? जंगल में हवा अलग ही फील होती है, बर्ड्स की आवाज और हर तरफ ग्रीनरी। सही कह रही हो, बर्ड्स की आवाज तो कमाल है। चलें? सुनो, पानी की आवाज, वाटरफॉल यही है। वाओ, ये जगह तो हेवन लग रही है। लेकिन दोस्तों, यहाँ कुछ अजीब हो रहा था। आरोही, ये स्टोन खुद कैसे हिला? मुझे लगता है यहाँ कोई है। अगर घोस्ट निकला ना? मैं पहले ही सॉरी बोल दूंगी। मैं तो मम्मी को कॉल कर रहा हूँ। यहाँ कोई है? अरे, ये तो बंदर था। मैंने तो अपनी लास्ट विश सोच ली थी। दोस्तों, जंगल ब्यूटीफुल है, पर सेफ रहना जरूरी है। बिल्कुल। और अगर आपको ये एडवेंचर पसंद आया हो, लाइक, शेयर और फॉलो जरूर करना।